भाई फाइनली हमने अपनी बिल्ली का नाम डिसाइड कर लिया है। सीन कुछ ऐसा है कि हम साफ कर लें। हाँ, ये है हमारी बिल्ली। इसका नाम रखा है हमने जैसी। हाँ भाई, जैसी कैसी हो? बाय द वे, जैसी असली नाम मेरी अम्मी ने रखा है। इसका नाम रखा है जैस्मीन, शॉर्ट फॉर्म जैसी। हाँ भाई, जैसी जैसी। इसका भी हम गले का वो इसका पट्टा लेकर आएंगे, वो भी लगाएंगे इसे। हाँ भाई, जैसी जैसी। तो भाई इस तरह आप हमारे कैट के बारे में देखने जाना। दोस्तों सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर। अल्लाह हाफिज़। अब नेक्स्ट व्लॉग में आपको बता सकता हूँ। इसके साथ इसका हमने दूल्हा ढूंढ लिया है, वो आने वाला है इसके पास। इसके साथ तो लग रहे हैं हमारे साथ। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।